सब्सक्राइब कीजिए सुखेंद्र एजुकेशन को और प्रेस कीजिए बेल आइकॉन पर ताकि आप हमारी कोई वीडियो मिस ना कर पाएँ और वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कीजिए। हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू सुखेंद्र एजुकेशन। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में बात करेंगे 24 दिसंबर 2019 के करंट अफेयर्स के बारे में और आज के डेट से जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन रहे हैं उनको आज हम जानेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, आज का हमारा पहला प्रश्न है, हाल ही में किस राज्य वन्यजीव बोर्ड द्वारा कॉर्बेट टाइगर रिजर्व में गैंडों को लाने संबंधी प्रस्ताव को मंजूरी दे दी गई है? तो फ्रेंड्स, यहाँ पे आपका राइट आंसर होगा उत्तराखंड। ऑप्शन नंबर 1 आपका यहाँ पे राइट आंसर। अब देखिए फ्रेंड्स, आप यहाँ पे थोड़ा ध्यान दीजिएगा। इसका मुख्य उद्देश्य पर्यटन को बढ़ावा देना है और निम्न ऊंचाई वाले घास भूमि क्षेत्र में रहने वाली प्रजातियों को प्रोत्साहित करना है। पहले चरण में लगभग 10 गैंडों को कॉर्बेट टाइगर रिजर्व में लाया जाएगा। उत्तराखंड वन्यजीव बोर्ड के अनुसार कॉर्बेट टाइगर रिजर्व का भौगोलिक भूभाग और यहाँ के पर्यावरण की स्थिति गैंडों के लिए उपयुक्त है। ओके, फिर देखिए आज का हमारा दूसरा प्रश्न, फुटबॉल की नियामक संस्था फीफा ने किस देश को लगातार दूसरी बार वर्ष की सर्वश्रेष्ठ फुटबॉल टीम को पुरस्कार से सम्मानित किया है? तो फ्रेंड्स, यहाँ पे आपका राइट आंसर होगा बेल्जियम। ऑप्शन नंबर 2 आपका यहाँ पे राइट आंसर। अब देखिए फ्रेंड्स, आप यहाँ पे थोड़ा ध्यान दीजिएगा। इस समय बेल्जियम फीफा विश्व रैंकिंग में शीर्ष पायदान पर पहुंच चुका है और विश्व चैंपियन में फ्रांस दूसरे नंबर पे है और ब्राजील तीसरे नंबर पे है और इंग्लैंड एक स्थान ऊपर चढ़कर चौथे नंबर पर पहुंच गया, जबकि उरुग्वे 2 पायदान ऊपर उड़कर 5वें नंबर पर आ गया और बेल्जियम साल 2015 और साल 2018 साल की सर्वश्रेष्ठ टीम का पुरस्कार जीत चुका है। ओके, फिर देखिए आज का हमारा तीसरा प्रश्न है, भारतीय मूल के किस अमेरिकी नागरिक को अमेरिका की नेशनल साइंस फाउंडेशन यानी कि NSF का निदेशक बनाया गया है? तो फ्रेंड्स, यहाँ पे आपका राइट आंसर होगा सेतु रमण पंचनाथन। ऑप्शन नंबर 3 आपका राइट आंसर। अब देखिए फ्रेंड्स, आप यहाँ पे थोड़ा ध्यान दीजिएगा। अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने उनकी नियुक्ति को मंजूरी दे दी है और अमेरिकी सरकार की संस्था NSF विज्ञान और इंजीनियरिंग सहित सभी गैर चिकित्सा क्षेत्रों में अनुसंधान कार्य में मदद करते हैं और सेतुरामन पंचनाथन ने अनुसंधान, नवाचार और अकादमिक प्रशासन और नीतिगत अनुभव के साथ नई जिम्मेदारी संभाली है। विदित है कि 58 वर्षीय सेतुरामन पंचनाथन फ्रांस कोर्डोबा का स्थान लेंगे, जो 2020 में संस्था के निदेशक के तौर पर अपना 6 साल का कार्यकाल पूरा करके रिटायर होंगी। ओके, फिर देखिए आज का हमारा तीसरा प्रश्न, किस देश के राष्ट्रपति मिगुएल डियाज कैनल ने हाल ही में 43 साल बाद देश में प्रधानमंत्री नियुक्त किया है? तो फ्रेंड्स, यहाँ पे आपका राइट आंसर होगा क्यूबा। ऑप्शन नंबर 2 आपका यहाँ पे राइट आंसर। अब देखिए फ्रेंड्स, आप यहाँ पे थोड़ा ध्यान दीजिएगा। क्यूबा के राष्ट्रपति मिगुएल डियाज कैनल के प्रस्ताव पर पर्यटन मंत्री मैनुअल मेरेरो को क्यूबा के प्रधानमंत्री नियुक्त किए गए हैं और प्रधानमंत्री का पद साल 1976 में तत्कालीन क्रांतिकारी नेता फिदेल कास्त्रो ने खत्म कर दिया था और कम्युनिस्ट शासित द्वीप में साल 2019 में पारित नए संविधान के नियमों के तहत इसे बहाल कर दिया गया है और मैनुअल मेरेरो ने साल 1999 में क्यूबा सरकार में अपने राजनीतिक करियर की शुरुआत की थी। ओके, फिर देखिए आज का हमारा अगला प्रश्न है, भारत में प्रतिवर्ष किस दिन राष्ट्रीय गणित दिवस माना जाता है? तो फ्रेंड्स, 22 दिसंबर को। ऑप्शन नंबर 4 आपका यहाँ पे राइट आंसर। 22 दिसंबर को जो है तो प्रतिवर्ष राष्ट्रीय गणित दिवस माना जाता है। अब देखिए फ्रेंड्स, आप यहाँ पे ध्यान दीजिएगा। भारत में प्रत्येक वर्ष 22 दिसंबर को महान गणितज्ञ श्रीनिवास अयंगार रामानुजन की स्मृति में राष्ट्रीय गणित दिवस के रूप में माना जाता है और श्रीनिवास रामानुजन का जन्म 22 दिसंबर 1887 को मद्रास में 400 किलोमीटर दूर ईरोड नगर में हुआ था। इस दिवस की घोषणा 26 फरवरी 2012 को हुई थी और डॉक्टर मनमोहन सिंह ने की थी और इस अवसर पर स्कूल तथा महाविद्यालयों में गणित से संबंधित विभिन्न कार्यक्रम आयोजित किए जाते हैं। ओके, फिर देखिए फ्रेंड्स, आज का हमारा अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से किस दिन राष्ट्रीय किसान दिवस माना जाता है? तो फ्रेंड्स, 23 दिसंबर को जो है तो राष्ट्रीय किसान दिवस माना जाता है प्रतिवर्ष। अब देखिए फ्रेंड्स, आप यहाँ पे थोड़ा ध्यान दीजिएगा। भारत में प्रत्येक वर्ष 23 दिसंबर को किसान दिवस मनाया जाता है और यह दिवस भारत के पूर्व प्रधानमंत्री चौधरी चरण सिंह की जयंती के दिन पूरे देश में माना जाता है और इस दिन देश में अनेकों कार्यक्रम का आयोजन किया जाता है। वह कृषि के ऊपर कई वाद विवाद कार्यक्रम, समारोह, सेमिनार और प्रतियोगिता का भी आयोजन किया जाता है और चौधरी चरण सिंह 28 जुलाई 1979 से 14 जनवरी 1980 तक देश के प्रधानमंत्री भी रहे हैं। ओके, फिर देखिए फ्रेंड्स, आज का हमारा अगला प्रश्न है, पुस्तक R.N. का जेंटलमैन स्पाई मास्टर किसके द्वारा लिखी गई है? तो फ्रेंड्स, यहाँ पे आपका राइट आंसर होगा नितिन गोखले। ऑप्शन नंबर 1 आपका यहाँ पे राइट आंसर।
अब देखिए फ्रेंड्स, आप यहाँ पे थोड़ा ध्यान दीजिएगा। हाल ही में नितिन गोखले द्वारा लिखित R.N. काव जेंटलमैन स्पाई मास्टर नामक एक पुस्तक का विमोचन किया गया। यह पुस्तक R.N. काव के बारे में है, जो कि भारतीय खुफिया विभाग के रॉ के पहले चीफ थे। काव को उनकी कार्यप्रणाली के साथ साथ बांग्लादेश मुक्ति संग्राम और सिक्किम को भारत में शामिल किए जाने के लिए भी जाना जाता है। इस पुस्तक के लेखक नितिन गोखले एक पूर्व पत्रकार हैं। ओके, फिर देखिए फ्रेंड्स, आज का हमारा अगला प्रश्न है, इलाहाबाद उच्च न्यायालय ने हाल ही में किस विधानसभा सदस्य की सदस्यता फर्जी दस्तावेज के आधार पर चुनाव लड़ने के कारण रद्द कर दी है? तो फ्रेंड्स, यहाँ पे आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर 2, अब्दुल्ला आजम खान। अब देखिए फ्रेंड्स, आप यहाँ पे थोड़ा ध्यान दीजिएगा। इलाहाबाद उच्च न्यायालय ने हाल ही में उत्तर प्रदेश के रामपुर जिले की स्वार विधानसभा सीट में निर्वाचित विधानसभा सदस्य अब्दुल्ला आजम खान की सदस्यता को रद्द कर दी है। हाईकोर्ट ने उन्हें फर्जी दस्तावेज के आधार पर चुनाव लड़ने का दोषी पाया और कोर्ट ने कहा है कि चुनाव के वक्त अब्दुल्ला आजम की उम्र 25 साल नहीं थी। वे समाजवादी पार्टी के सांसद आजम खान के बेटे हैं। ओके, तो फ्रेंड्स, ये तो थे आज की डेट के कुछ महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स। आई होप आपको समझ में आ गए फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स, ये सारे प्रश्न उत्तर अपने कॉपी पे जरूर लिख लीजिएगा। ओके, चलिए फ्रेंड्स, हम चलते हैं आज के क्विज के बारे में। तो देखिए फ्रेंड्स, आज का हमारा क्विज है आपके लिए, हाल ही में किसने दक्षिण एशियाई क्षेत्र में DSC पुरस्कार 2019 जीता है? तो फ्रेंड्स, आपके पास यहाँ पे 4 ऑप्शन है। इसका राइट आंसर आप हमें कमेंट्स बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। और वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल बटन को ऑन कर लीजिएगा। और सबसे इम्पोर्टेंट बात ये है कि आज की डेट का करंट अफेयर्स का जो PDF है आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन आपको मिल जाएगा, तो वहां जाके डाउनलोड कर लीजिएगा। ओके, तो फ्रेंड्स, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। तब तक बाय बाय, आपका दिन शुभ हो।